बनक्शा। उस पर ये काम कैसे करती है? मतलब थोड़ा-सा लॉजिकली समझाओगे ये इससे होता है? बेसिकली जो है हमारी बॉडी में कफ को डाइल्यूट करती है। ये अच्छा। बहुत उष्ण प्रकृति की जो जड़ी बूटी मानी गई है और जब हम अस्थमैटिक पेशेंट इस चीज़ को लेते हैं तो उसके साथ उनके जो लंग्स का जो ब्लड फ्लो है वो भी इनहैंस होता है, जो उनमें बेसिकली हमारी श्वास की जो नलिकाएँ हैं जैसे वो सिकुड़ जाती हैं तो वो पूरी तरह से डायलेट हो जाती हैं और जो कफ है वो पूरी तरह से मेल्ट हो जाता है। तो साँस लेने और छोड़ने में बहुत आसानी होती है। और